हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द स्मार्ट जुत्रा यूट्यूब चैनल लाइव क्लासेस फॉर एमएससीई स्कॉलरशिप एग्जाम पेपर 2 सब्जेक्ट इंग्लिश वोकैबुलरी पार्ट 2। टुडेज वी हैव सीन वोकैबुलरी पार्ट 2 फॉर स्टैंडर्ड 5th क्लास। यस्टरडे वी हैव सीन वोकैबुलरी। व्हाट इज वोकैबुलरी और व्हाट डू यू मीन बाय वोकैबुलरी? सो यस्टरडे व्हाट वी सी how we apply the vocabulary formally and informally, right? Let's understand action word and describing word. What is action word? Action word वो चीजें होती है जहां पे हम क्रिया करते हैं। Describing word वो चीजें होती है जिसमें हम action को describe करते हैं। It is a play way method of learning the action word and describing word with the help of picture. It helps to increase vocabulary. Action word और describing word ये आपके vocabulary को increase करने के लिए मदद करेंगे। Question number first, select the incorrect action word from the given alternative. We have to choose incorrect action, right? So, catch is the action, write is the action, and sail is also action. Sail means boat or ship. So it will travel na one place to another place. But wrist is not travel. What do you mean by wrist? Wrist means kalai. Jo haathon ki kalai hoti hai use hum bolte hai wrist. So the wrong answer is wrist, option number first. Okay. Question number 2. Choose the correct picture related with the given action. You have to choose correct picture related to action. What action? To calm. There are 4 pictures. You have to identify which one is to calm. First one jumping, second one calming. So second one is correct one for this question. Let's understand third is running and fourth is sleeping. So the correct one is second option. Question number 3. See the picture and choose the correct alternative to form a meaningful word. We have to choose alternative word with correctful meaning. So in this picture, this is a flower, right? And in block, what we write to form a meaningful word? Tree flower? No, it's wrong. Nature flower? No, it's also wrong. Garden flower? No, it's also wrong. Why it is wrong? Because it has no sense or no meaningful word. Third one is sun. Sunflower. Sunflower is the flower, na? So this is correct one, option number 3. Question number 4. Choose the correct picture from which the given action word are applicable. Action, we have to identify the action word. So action word are peel, cut and eat. What do you understand by peel? Peel means skin, cut means cut and eat means eat. Peel matlab skin hota hai, कट मतलब कुछ भी चीज हम काटते हैं वो चीज, और ईट मतलब जो भी हम चीज खाते हैं। तो इन सारे पिक्चर्स में से हमें जानना है कि तीनों एक्शन कौन सी पिक्चर में आ सकती है। फर्स्ट, बुक को हम काट नहीं सकते, खा नहीं सकते। अम्ब्रेला को हम खा नहीं सकते। टेबल को हम खा नहीं सकते। तो हम खा क्या सकते हैं? हम बनाना खा सकते हैं। सो द राइट ऑप्शन इज 4th। हम इसे काट भी सकते हैं, इसके ऊपर स्किन भी है और इसे हम खा भी सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, आइडेंटिफाई द एक्शन वर्ड नॉट रिलेटेड टू गिवन पिक्चर। यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हिच इज नॉट रिलेटेड टू द एक्शन व्हिच इज नॉट रिलेटेड टू गिवन पिक्चर। ऐसी कौन सी एक्शन है जो इस पिक्चर में नहीं दिख रही है? इस पिक्चर में कौन कौन सी एक्शन दिख रही है? फर्स्ट, पॉर मतलब कुछ चीज डूबी हुई है, राइट दिख रहा है हमें। इसे हम ड्रिंक कर सकते हैं, राइट। इसे हम स्टीर कर सकते हैं,
स्टीर का मतलब इसमें कुछ हलचल हो रही है, तो ये भी करेक्ट है, ये भी एक एक्शन है. बट रीड, रीड इज नॉट अ एक्शन. सो द रॉन्ग वर्ड इज रीड, इट्स रॉन्ग एक्शन इन दिस गिवन पिक्चर. क्वेश्चन नंबर 6, चूज द करेक्ट पिक्चर ऑफ द एक्शन वर्ड. वी हैव टू चूज द एक्शन वर्ड क्राई. सो फर्स्ट ऑप्शन इज नॉट क्राई, इट्स स्माइल. सेकेंड वन इज सैड. थर्ड वन इज एंग्री. एंड फोर्थ वन इज क्राई. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 4. दिस इज ऑल्सो करेक्ट बिकॉज दिस इज एंग्री साइन, दिस इज सैड साइन एंड फर्स्ट वन इज स्माइल. बच्चों, आपको क्वेश्चंस को देख के डरने की जरूरत नहीं है. अगर आप इसे क्वेश्चंस को अच्छे से रीड करोगे तो आप बेटर वे में सॉल्व कर सकते हो विद द शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, कम समय में. आपको कुछ भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा. लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 7. सिलेक्ट द करेक्ट एक्शन वर्ड फॉर इन दिस पिक्चर देयर इज अ नल एंड दिस इज अ हैंड. वॉट ही और शी इज डूइंग? यस करेक्ट, वॉश. इन दिस पिक्चर वॉट द गर्ल और बॉय इज डूइंग? करेक्ट, वॉश द हैंड. आप सभी को पता है कि अभी कोरोना का टाइम चल रहा है, तो अपने हाथ अच्छे से धोए. ये भी एक एक्शन होती है. जो आप डेली लाइफ में भी यूज करते हो वो चीजें भी एक्शन होती है. एक्शन वो भी होती है जो हम डेली लाइफ में यूज करते हैं. फॉर दिस क्वेश्चन करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर 1. क्वेश्चन नंबर 8. इफ टंग टेस्ट देन फीट, यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट. टंग, टंग रिप्रेजेंट टेस्ट. जीप से टेस्ट आता है, तो वैसे ही फीट से क्या चीज होती है? फीट. फीट से हम खड़े रह पाते हैं. तो ऑप्शन नंबर 2 इज द करेक्ट वन. इन दिस क्वेश्चन देयर इज अ मिस प्रिंट और मिस राइट. द करेक्ट स्पेलिंग इज एस टी ए एन एन डी. स्टैंड मीन्स खड़े रहना. वी ऑल नो ना. सो द करेक्ट ऑप्शन इज स्टैंड. टंग टेस्ट देता है, तो फीट से हम खड़े रह पाते हैं. क्वेश्चन नंबर 9. चूज द करेक्ट ऑप्शन फॉर क्लैपिंग. यू हैव टू चूज विच एक्शन इज क्लैपिंग. दिस वन. सो नो नीड टू सी अदर. आपको दूसरे देखने की जरूरत नहीं है. आपको अपना समय एग्जाम में बचाना है. क्वेश्चन नंबर 10. What is the girl doing in this given picture? You have to identify what the girl is doing. It's doing jumping. क्या ये jump कर रही है? No, jump नहीं कर रही है. क्या ये wash कर रही है? नहीं. क्या ये drink कर रही है? Correct. So, option number 2 is correct one for this question. ऐसे ही हमारे साथ चैनल पर जुड़े रहिए. और आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग ऑनलाइन क्लासेस.